अपने पास है क्लासिक 350 रिबॉन का। अपन इन क्लच साइड साउंड का काम करने वाला है। अपन रिक्शा अभी क्लच पेट खोल रहे हैं, चेक करने वाले हैं अपन भी सब ये काम। जुड़े रहिए हमारे साथ। क्लच में नॉकिंग होता है, गाड़ी हीट होने के बाद आवाज़। चलिए देखते हैं अपना कैसा अभी जॉइंट आवाज़ कम होता है। यूट्यूब पर फर्स्ट वीडियो अपना ही है भाई, देख सकते हैं आप ये।